રુદ્રપુરા ખાતે આવેલ કુબેર દાસની વાડીમાં ઓગણીસ વર્ષીય દિપેશ સંજય રાઠોડ પરિવાર સાથે રહેતો હતો દિપેશ નાનપુરા ખાતે આવેલ સર્વે સ્ટેશનમાં કામ કરતો હતો આજે સવારે દિપેશને પરિવારજનોએ ઉઠાડવા ગયા હતા

દીપેશ સંજય રાઠોડનો રુદ્રપુરા કુબેરદાસની વાડી નવા ખાડી રોડ પાસે રહેતા હર્ષદ કહારની પત્ની સાથે પ્રેમ સંબંધ હતો જેની જાણ તેના પતિ હર્ષદ કહારે તેના ભાઈ ધર્મેશ કહારને કરી હતી બાદમાં બંનેએ સાથે મળી ગત તારીખ એક જુલાઈના રોજ રાત્રિના સાડા અગિયાર વાગે રુદ્રપુરા કુબેરદાસની વાડી પાસે દીપેશને ઢોર માર મારી હત્યા કરી હતી બનાવ અંગે મૃતક દીપેશના ભાઈ મનીષ સંજય રાઠોડે ગત રોજ ફરિયાદ નોંધાવતા અઠવા पुलिस से काहार बंधुओं સામે हत्या नो गोनो दाखल करी आगरनी तपास हा धरी होती ते पुलिस से हर्षद काहार आणि तेना भाई धर्मेश काहार ने धर पकड करी वतु कार्यवाही हा धरी छे आठवा पुलिस स्टेशन की हद में एक दीपेश सनोप संजय भाई राठौड़ करके 19 20 साल का एक लड़का था वो अपनी नानी के घर जो रुद्रपुरा कुबेरदासनी वाडी के पास में है वहां पे रात को लेट नाइट आया और आके सो गया और सुबह उठा नहीं सुबह उसकी डेथ हो गई तो उसको सिविल हॉस्पिटल ले जाया गया पुलिस स्टेशन में तुरंत एक ए रजिस्टर की गई पुलिस स्टेशन से जब सिविल हॉस्पिटल में जब उसका पीएम किया गया तो डॉक्टर्स ने प्राइमरी बताया कि उसकी बॉडी पे इंजरी के बहुत सारे निशान हैं तो तपास की गई उसका मोबाइल का डाटा इन्वेस्टिगेट किया गया तो पता लगा कि वो व्हाट्सएप कॉल पे कल दिन में किसी से बात कर रहा था उन तो नंबर की तपास की गई तो वो नंबर बिनल करके लड़की है उसका है वो हर्षद भाई कहार की वाइफ है तो उसकी वाइफ से ये मरण जनार जो है दीपेश ये बात करता था तो इसी डाउट में कि उनके बीच में कुछ गलत संबंध है इस डाउट में हर्षद भाई कहार और उसके साथ वाले धर्मेश भाई कहार दोनों ने मिलकर रात को उसको पीटा था उन जो हस्बैंड है हर्षद भाई कहार उसने व्हाट्सएप कॉल पे लड़की के साथ लड़की अपनी वाइफ़ को मरण जनार के साथ बात करते हुए देख लिया था तो इस बात को लेके वो गुस्सा हो गया था और वहाँ जो मरण जनार दीपेश है उसके नानी का घर है बगल में वहाँ जाके उसको घर से बाहर बुला के दोनों ने पीटा था इमिडिएटली उसकी डेथ नहीं हुई वो अपने घर चला गया था और वहाँ जाके सो गया बाद में उन इंजरीज की वजह से अभी प्राइमरी ओपिनियन जो है इंजरी की वजह से उसकी डेथ हो गई है दोनों आरोपी जो है उनको डिटेन किया गया है पुलिस स्टेशन में और उन्होंने कबूल किया है कि इस वजह से उन्होंने रात को उसको पीटा था आगे की तपास चल रही है सॉरी मृतक क्या कर रहा था, तो था मृतक कोई काम धंधा नहीं कर रहा था नहीं।, नहीं वो भी SS कोई काम धंधा नहीं कर रहे रिपोर्ट एस ट्वेंटी